एक बस्ती में एक कब्र ऐसी है जिसके पास से गुजरने वालों ने कई बार दबी दबी आवाजें सुनी है। आवाज इंसान जैसी नहीं बल्कि बहुत भारी, जैसे कोई बड़ा वजूद सांस ले रहा हो। मकामी लोगों का कहना है कि ये कब्र किसी आम इंसान की नहीं बल्कि एक ऐसे शख्स की है जिसने नेक लोगों को नुकसान पहुंचाया था और अब उसकी रूह अजाब में तड़पती है। साइंस ने कब्र में नस्ब आलात से आवाज रिकॉर्ड करने की कोशिश की, मगर हर बार सिर्फ खामोशी मिली, जैसे आवाजें सिर्फ इंसानों को सुनाई देती हों। क्या ये वाकई अजाब की आवाजें हैं या कोई ऐसी हकीकत जो साइंस कभी साबित नहीं कर पाएगी? आपका क्या ख्याल है? कमेंट्स में जरूर बताएं और मजीद ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।